दोस्तों ये देख लीजिए इंजन बन चुका है हमारा। इसमें रेडी वाटर में देखना है, पानी डाल करके चलाना है। पानी नहीं रहेगा इसमें तो इंजन सीज हो जाएगा, इसलिए पानी डाला जाता है इसमें। इंजन स्टार्ट करने से पहले इसको चेक किया जाता है पानी रेडी वाटर में है या नहीं। रेडी वाटर का एयर कैसे निकालते हैं अभी हम आपको बता रहे हैं। ये देखिए, इसको खोले, ये यहाँ से निकलने लगा। इसको यहाँ से फिर टाइट कर देना। अगर एयर नहीं निकलेगा तो इंजन आपका गर्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा देखिए इंजन रेडी हो चुका है। अब इसमें हैंडल लगाने जा रहे हैं।